शुभ लाभ कैसे लगाए, देखिए कैसे लगाया जाता है, कैसे वेल्डिंग मारा जाता है। ये मेरे बड़े भैया विशाल भैया, देखिए कैसे वेल्डिंग मारा जाता है कि गले नहीं कुछ कष्टल है। देखिए कैसे वेल्डिंग मारा जाता है। सिर्फ ऐसे ही आप लोग को वेल्डिंग मारना है, देखते रहिए। शुभ हो गया, शुभ हो गया, लाभ हो गया। देखिए कितना इंची पे लगाया जाता है। देखिए देखिए ये कलसा है, कितना इंची पे लगाया जाता है। देख लीजिए कितना इंची पे विशाल भैया। देखिए कलसा में कैसे वेल्डिंग मारा जाता है।